अस्सलाम वालेकुम कमेंट्स आया था कि बाथरूम की जो लंबाई है इस तरह ये आठ फिट है छियानवे इंच जो कि दो मीटर चालीस सेंटी बनता है और इस तरह जो है वो चार फिट है अठतालीस इंच जो कि तकरीबन एक सौ बीस सेंटी बनता है इसके अंदर जो सेटिंग है वो किस तरह होनी है जो दरवाज़े हैं वो डबल है एक दरवाज़ा यहाँ पर आ रहा है एक यहाँ पर आ रहा है अगर यही दरवाज़े इस जगह पर अगर आते हैं तो ये सेटिंग उस जगह पे चली जाएगी इसमें जो किबला का रुख है वो इस साइड पे आ रहा है बाकी इस साइड पे हो तो भी इस तरह की सेटिंग चल सकती है अगर किबला का रुख इस साइड पे हो या ऊपर की साइड पे हो तो फिर जो है इसकी चेंजिंग थोड़ी सी करनी पड़ेगी दरवाज़ा है जो कि पचहत्तर सेंट है यहाँ से यहाँ तक जो जो जगह छोड़नी है इस जगह पर भी छूट जाएगी इस जगह पर भी छूट जाएगी इस एरिए में कोई चीज़ नहीं आती जैसे ही दरवाजे के अंदर आएंगे तो सबसे पहले आपको वाश वाश बेसन मिलेगा वाश बेसन जो इस तरह है ये अपना चौबीस इंच है जो कि साठ सेंटी बनता है इस तरह अठारह इंच होता है जो कि पैंतालीस सेंटी के, के लगभग बनता है ये जो बात मिक्सर होता है बात मिक्सर का इस तरह जो गैप होता है वो छः इंच होता है जो और इसी तरह जो इंग्लिश डब्ल्यू सी है इस तरह जो होती है वो तकरीबन अठारह इंच होती है जो कि पैंतालीस सेंटी के, के लगभग बनती है और इस तरह जो है ये होती है तकरीबन चौबीस इंच जो कि साठ सेंटी बनती है इसके पीछे जो जगह है वो दस से बारह इंच छोड़ी जाती है और ये चार फिट है तो मतलब आगे हमारे पास काफ़ी सारी जगह है और इसका जो पॉइंट है ये लोटा वगैरह भरने के लिए कॉर्नर से आप तकरीबन चालीस से बयालीस इंच पे रखें तकरीबन एक मीटर पे तो ये आपका जो सेटिंग है लोटा भरने की जगह बेहतरीन हो जाएगी इससे भी आगे निकल आएगा कपड़े वगैरह ख़राब होने से भी बच जाएंगे और इसकी जो फ्लश टैंक है उसका पॉइंट यहाँ पर आएगा दीवार से छः से आठ इंच छोड़ दें बीस सेंटी के लगभग और उसकी हाइट जो है वो आप तीन फिट से चार फिट रख सकते हैं अगर तीन फिट हाइट रखेंगे तो तकरीबन आपका नब्बे सेंटी बनेगा तो इस हिसाब से आपने इसकी सेटिंग करनी है ये जो बाथ मिक्सर है ये आपने छोड़ना है ये हमने ये जो जो जग, जगह छोड़ी है तीस इंच जगह छोड़ी है तीन चार इंच जगह यहाँ पर तकरीबन सात से आठ इंच जगह यहाँ पर तो ये पूरी ये जो है ये फर्श ऊपर उठा होगा इस उठे हुए फर्श तकरीबन कम अज़ कम आपने बारह इंच जगह छोड़ के इस जगह पे पहला एक पॉइंट देना है मतलब इससे जो तीस इंच हमने यहाँ पे छोड़ी है तो आपने यहाँ से बयालीस से लेके कर पैंतालीस इंच तक पहला पॉइंट देना है फिर उससे आगे पाँच साढ़े पाँच इंच के गैप पे दूसरा पॉइंट देना है तो इसकी हाइट तकरीबन एक मीटर के बराबर होती है जो छत्तीस से उनतालीस इंच तकरीबन बनता है तो आप इसी हिसाब से इसकी सेटिंग कर लें मेरे हिसाब से ये बाथरूम जो जिसकी लंबाई इस तरह आठ फीट है और इस तरह चार फीट है तो इस तरह इसकी सेटिंग आ सकती है इसके जो पॉइंट है वाश बेसन के इसके वाश बेसन के जो पॉइंट की हाइट होती है वो अठारह से बाईस इंच होती है और आपस में गैप जो है ठंडे और गर्म का तकरीबन चार से छः इंच रखेंगे तो ज़्यादा बेहतर है उसके अंदर वन और उसके बाद में हाफ़ पेडिस्टल फुल पेडिस्टल जो भी आप लगाना चाहें तो यहाँ पे लगा सकते हैं तो इस तरह इसकी सेटिंग है अगर मर्जी से कुछ चेंजिंग करना चाहें तो कर सकते हैं और इसके अंदर कोशिश करने का जो लाइन है वो आप बत्तीस की दे दें पच्चीस की दे दें चल जाएगी बत्तीस की दे देंगे दे तो प्रेशर थोड़ा इंक्रीज़ हो जाएगा और गर्म की लाइन जो है ना वो पच्चीस की दे दें तो इस तरह इसकी सेटिंग होनी है उम्मीद है वीडियो अच्छी लगी होगी कोई चीज़ समझ नहीं आती कोई कमेंट्स करना हो तो कमेंट्स कर दिया करें जैसे ही टाइम मिलेगा तो इन मैं इसके जवाब देता रहूँगा मिलते हैं इस तरह की नई और मालूमती वीडियो में अपना रखेगा बहुत सारा ख्याल अल्लाह हाफिज़